आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। तो आज हमारे पास जो है एलजी का कंप्रेसर है फ्रिज का। तो इसको हम जो है खोलकर देखेंगे कि इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स है और बताऊंगा मैं आपको इसमें क्या फॉल्ट है। ठीक है, ये हमारा जो कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो इसको सबसे पहले जो हमारा देख सकते हैं यहाँ पे वेल्डिंग है। इस वेल्डिंग को जो है हम पहले काटेंगे इस एंगल ग्राइंडर से। काटने के बाद जो है इसका जो ऊपर का टॉप है इसको हम खोलेंगे। चलिए देखते हैं इसको, ठीक है, कैसे काटेंगे हम। तो सबसे पहले जो है सेफ्टी ज़रूर रख ले। सेफ्टी के लिए आप जो है चश्मा ज़रूर पहन ले, जिससे कि इसको काटेंगे तो आंखों में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ज़रूर देख ले वो चीज़, वो सेफ्टी ज़रूर करना। देख सकते हैं जो इसका वेल्डिंग है पूरा, इसको हम काफ़ी मोटा वेल्डिंग है, तो ये इसको धीरे धीरे करके जो है पूरा काटेंगे। काटने के बाद इसका जो टॉप है उसको खोलेंगे। तो चलिए बाकी का करते हैं। देख सकते हैं कि हमने जो इसको टॉप जो है खोल लिया है पूरा। तो ये हमारा जो है टॉप खुल चुका है। इसके बाद जो है अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे इसके अंदर जो कंपोनेंट। तो ये हमारा जो है टॉप खुल चुका है अब कंप्रेसर का। तो अब जो है हम इसके पार्ट्स को निकालेंगे और दिखाएंगे कि पार्ट्स क्या क्या है इसमें। और सबसे पहले जो इसका देखिए टर्मिनल पॉइंट पे टर्मिनल लगे होते हैं, तो ये पॉइंट जो हम निकाल देंगे, स्क्रू ड्राइवर से निकाल देंगे। हमने स्क्रू ड्राइवर से पहले निकाल के रखा है, ठीक है। निकालने के बाद जो है हम क्या करेंगे, इसको बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद जो है देखेंगे क्या है इसमें। तो निकालने के बाद देख सकते हैं इसके स्प्रिंग लगे होते हैं नीचे। इसका ऑयल भी नहीं था, बिल्कुल सूख गया है, ऑयल डलेगा इसमें। और जो है इसका जो रोटर सिलेंडर जो है इसके ऊपर देख सकते हैं, जो ये पार्ट जो हमारा बहुत जाम घूम रहा है, अच्छे से नहीं घूम रहा है, ठीक है। इसमें ऑयल भी ख़त्म हो चुका है, तो ऑयल भी डलेगा। साथ में ये जो पार्ट को हम इसको फ्री करेंगे। तो जो सिलेंडर और देख सकते हैं हमारा जो कॉयल है, और ये जो नीचे स्प्रिंग लगे हैं जो देख सकते हैं, इसी पे जो ये कंप्रेसर का जो पार्ट है पूरा ये खड़ा होता है इसमें, जिससे कि वाइब्रेशन कम होता है इसमें और इसमें खड़ा रहता है। और देख सकते हैं कि इसमें ऑयल भी बिल्कुल नहीं था, सूख गया था। तो इसमें ऑयल डलेगा और साथ ही में इसका जो है ये वाला पार्ट जो है इसका रोटर जो है इसको हम फ्री करेंगे। बाकी ये पार्ट ठीक है, कॉयल वॉयल सब देख सकते हैं आप। इसका कॉयल है, इसको साफ करके जो है इसको ऑयल डालेंगे दोबारा से, ठीक है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद सभी दोस्तों को।